أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج نومبر 1982 کی 5 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ النجم کی آیت 19 سے شروع ہو رہا ہے 53/19 آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے چند ایک درس ان کا عنوان مقام محمدی یا مقام نبوت تھا اور جس انداز سے قرآن کریم نے پھر نبوت کے مقام کا تعارف کرایا ہے تو وہ ہمارے الفاظ میں تو وہ بیان ہی نہیں ہو سکتا خود قرآن نے بھی اپنے اعجازی انداز سے جو اس کا تعارف کرایا ہے واقعی انسانی تعارف انسانی ذہن یا شعور جو ہے وہ آسمان کو چھونے لگ جاتا ہے اتنی بلندیوں کے اوپر یہ مقام تھا اب اس مقام کے بعد وہ فوراً آتا ہے جو سامنے مخاطب قوم تھی قریش کی قریش بت پرست تھے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کعبے میں بھی بتوں کو استادہ رکھا تھا ان کی پرستش کرتے تھے وہاں بھی تھا اور باقی قبائل کے الگ الگ بت بھی تھے تو وہ فوراً ہی ان بلندیوں پر لے جاتا ہے انسان کو اور اس کے بعد ان کی پستیوں کی طرف آ جاتا ہے کہ دونوں کے تقابل سے معلوم ہو جائے کہ یہ مقام کیا ہے اور تم کس مقام کے اوپر ہو فوراً ہی وہ شروع کر دیتا اس چیز سے یوں آج ہم اسے اچھی طرح سمجھ نہیں سکتے کہ وہ جو اتنا عظیم فلک پیما بلکہ عرش وہ اس مقام جو تھا اس کے فوری بعد ہی یہ افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثة الاخرى کہ ان میں کیا ربط ہے اس کے بعد ان کا ذکر آ گیا تو رب تو یہی ہے کہ وہ قوم مخالف جو سامنے تھی پہلی آیات بھی تو ان کے سامنے ہی پیش کی جا رہی تھی بتایا جا رہا تھا کہ مقام نبوت کیا ہے اور اسے تو حضور نے جو اپنا پہلا پیغام اس قوم تک پہنچایا ہے اس کو عملاً جسے کہتے ہیں الیسٹریٹ کر کے بتا دیا تھا کہ نبی کس مقام پر ہوتا ہے اور وہ جو کچھ کہتا ہے وہ عجیب وہ خود بجائے خیش ایک ایسی مثال ہے وہ جو قرآن نے کہا تھا نا کہ وہ افق اعلیٰ پہ ہوتا ہے آسمان کی بلندیوں سے اس کو تعلیم ملتی ہے زمین پر رہنے والے انسانوں کے معاملات کا وہ حل پیش کرتا ہے تو یہ عجیب قسم کا اشتراک تھا نبوت کا اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار جب یہ اپنا پیغام پیش کیا ہے تو وہ یہی تھا کہ آپ ایک پہاڑی پر کھڑے ہو گئے تھے اور وہاں سے آپ نے آواز دی تھی عربوں کے ہاں جو طریق ہوتا ہے کسی بہت بڑے خطرے کی آگہی کے لیے جو آواز دی جاتی ہے آپ نے وہ آواز دی تھی تو وہ فوراً میں یہ مکے کے قریش لپک کر دوڑ کر وہاں پہنچے پہاڑ کے نیچے کہ کوئی بہت بڑا خطرہ ہے تو حضور نے ان سے کہا کہ آپ لوگ یہ آ گئے اگر میں تمہیں یہ بتاؤں کہ اس پہاڑ کی دوسری طرف ایک بہت بڑا لشکر ہے جو تم پر حملہ آور ہوگا اور تمہیں تباہ کر دے گا تو کیا تم اسے تسلیم کرو گے انہوں نے کہا کہ ہم کیوں نہیں تسلیم کریں گے اس لیے کہ ایک تو یہ ہے زمانہ قبل نبوت میں بھی حضور کی زندگی ایک مثالی زندگی تھی انہوں نے کہا کہ ایک تو اس لیے کہ آپ نے ساری عمر کبھی جھوٹی نہیں بولا تو یہ بات کیوں آپ جھوٹی ہم سے کہیں گے اور دوسری بات تو صاف صاف ظاہر تھی کہ آپ اس مقام پہ کھڑے ہیں جہاں دوسری طرف جو کچھ ہے وہ بھی آپ کو نظر آتا ہے اور اس طرف کو بھی نظر آتا ہے اور ہم اس مقام کے اوپر ہیں یا آپ نے فرمایا کہ تم اس مقام کے اوپر ہو کہ تم ادھر ہی کی بات کو دیکھ سکتے ہو ادھر کی بات تم دیکھ نہیں سکتے اور میں اس مقام پہ کھڑا ہوں کہ جہاں میں دونوں طرف کو یہ مقامات کو دیکھ سکتا ہوں
तो ये थी नबूवत का मकाम जो था, खुद नबी के माने ही मुकाम बुलंद पे खड़ा होने वाला है, पेशगोइयां करने वाला नहीं। तो वो भी इस मिसाल से भी हुजूर ने खुद इस चीज को इलस्ट्रेट किया कि वो मकाम बुलंद जिस पे नबी फायज होता है, उस तरफ के हकायक भी उसके सामने होते हैं जो तुम्हारे सामने नहीं होते, और इधर तो वो फिर उतर कर आता है हिरा से, तो वो तो बशर होता है। तो उस कौम को जब ये चीजें बताई गई, पहले जितना मकाम था बुलंद तरीन वही का, तो उसके बाद फिर उनसे ये कहा गया, तो रब्त यूं है कि उनसे कहा गया कि ये मकाम एक तरफ और उसके बाद फिर तुम अपने मकाम के ऊपर निगाह डालो कि क्या मकाम है कि ये पत्थर के टुकड़े जिन्हें तुमने खुद तराश कर अपने हाथों से यहाँ नसब कर रखा है, ला के खुद नसब करते हो, इनमें इतनी भी हिम्मत नहीं है कि मक्खी इन पे बैठ जाए तो ये खुद उसको उड़ा सकें, वो भी तुम्हें कुछ करना पड़ता है। तो इस किस्म के की चीज़ें जो हैं, फिर तुम उनको अपना खुदा मान रहे हो, उनके सामने सजदे कर रहे हो, उनसे मुरादें मांग रहे हो, ज़रा इस पस्ती को तो देखिए, उस बुलंदी को देखिए और इस पस्ती को देखिए, और वाकई ये तकाबुल ऐसा है कि वहाँ से इधर लाकर उनके, अगर वो जो नज़री तौर पर उनके अकायद थे वो बयान किए जाते तो वो बात मुश्किल समझ में आ जाती, वो अमलन महसूस चीज़ जो सामने रखी थी वो पत्थर के टुकड़े, कहा ये सोचो तुम कि किस मकाम पे तुम खड़े हो। और फिर खुदा के मुतल, वो लोग खुदा को भी मानते थे, लेकिन ये जितने बुत थे वो जैसे हिंदुओं के यहाँ भी ये चीज थी, जहाँ भी बुत परस्ती होती है वो लोग कहते यही हैं कि ये खुदा ही को हम मानते हैं, वो इस शक्ल में दुनिया के अंदर आता है, महसूस शक्ल में खुदा को ही मानते हैं। हत्ता कि लात जो है उसके मुतलक तो ये था कि तस्नी, ये सीगा जो है मुअन्नस का, जिसे आप कहते हैं फेमिनिन जेंडर जो है, तो ये वो कहा करते थे कि इलाह या अल्लाह ही का फेमिनिन जेंडर है जो लात उन्होंने बनाया है। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि ये सोचो तो सही कि ये मानते हो खुदा को, तो वो मानते थे, हुजूर की बासत से पेशतर उनके यहाँ अल्लाह का, तो हुजूर के वालिद माजिद का नाम अब्दुल्ला था, और तो और रहा, अल्लाह का वो मानते थे, लेकिन तसव्वुर उसी किस्म का ही था जैसा बुत प्रस्तों के यहाँ होता है। तो उन्होंने कहा कि ये भी चीज़ दोनों कि तुम खुद अल्लाह को भी मानते हो, और इन ये सारी देवियाँ थी उनकी, देवता नहीं थे, तो वो इनको मानते थे लड़कियां या बेटियां। कहा यह कि जरा इसको तो सोचो कि तुम किस किस्म का खुदा मानते हो, खुदा के हाँ तुम कहते हो ये उसकी बेटियां हैं, और अरबों के हाँ ये चीज मौजूद थी कि बेटी की पैदाइश पे उनका, जैसे कुरान ने खुद कहा है, चेहरा स्याह हो जाता था, वो मुंह छुपाता फिरता था कि किसी को मालूम ना हो जाए कि मेरे यहाँ बेटी है, वो सोचता था कि इसको जिंदा रहने दूं या जिंदा दरगोर कर दूं, गाड़ दूं, वो वाकई दफन कर दिया करते थे बेटियों को पैदा होने के बाद ही, यानी बेटी की पैदाइश उनके नज़दीक इस कदर बायस शर्म चीज होती थी कि वो उससे बचने के लिए बेटी को जिंदा ही मार देते थे। कहा यह सोचो तो सही कि तुम कहते हो हम खुदा को भी मानते हो, ऐसे खुदा को मानते हो कि जिसके यहाँ तुम कहते हो कि ये बेटियाँ हैं उसकी और अपने यहाँ तुम बेटे तस्लीम करते हो, पहली चीज़ तो तुम्हारा खुदा को मानना ही है तुम। तो ये सारी जितनी भी थी ये उनके यहाँ की देवियाँ थी, देवता भी नहीं थे। अलाकुम ज़िकर वला हुल उनसा तिलका एजान किस्मत रीज़ा, कहा पहली तकसीम तुम देखो कि अपने यहाँ तो बेटों की खुशखबरियाँ और जश्न मनाते हो, और ये खुदा के यहाँ तुम बेटियाँ मानते हो, और बेटी के मुतलक तुम्हारा अपना अकीदा ये है कि उससे तो शर्म आ जाती है इंसान को। ये तो रहे वो पत्थर के टुकड़े, अजीज़ा ने मन आगे है वो बात जो आ रही है, कितनी अजीम हकीकत है, और कौन सी हकीकत कुरान की अजीम नहीं है, वो तो
जब ये एक चीज सामने आती है जिस पे मैं खुद अंदर से तड़प उठता हूँ तो फिर जुबान पे ये अल्फाज आ जाते हैं कि कितनी अजीम हकीकत है। इसका तो एक एक लफ्ज अजीम है। अजीम कहा कि ये जिन्हें तुम अपना खुदा बना रहे हो, कह रहे हो, इनकी हैसियत क्या है? इन हिया इल्ला अस्माउन समैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम। इनकी हैसियत क्या है? बड़ी गौर से सुनने की बात है, क्या चीज कुरान कह गया है यहाँ। अजीजा ने मान कहा कि ये इनकी हैसियत तुम सोचो क्या है। पत्थर का टुकड़ा कहीं पड़ा था, उसे तुम ले आए, उसे तराशा खुद, कुछ भूंडे से नक्शो नगार भी उसमें पैदा किए, यूं ही कुछ शक्ल तशबीह सी, और ये कुछ करने के बाद तुमने उसका नाम रख दिया लात। अब वो लात बन गया तुम्हारे नाम रखने से। उसका ये नाम नहीं रखा था तो पत्थर का टुकड़ा था, तुमने खुद ही उसका नाम ये रख दिया अल्लाह या लात, तो वो खुदा बन गया। तो ये तो तुम्हारा नाम दिया हुआ है जिससे उसकी ये हैसियत बन गई है। जिस किसी को ये मालूम नहीं है कि ये लात है, उसके नजदीक फिर ये पत्थर ही है। बड़ी गहरी चीज है जो ये कह गया। उसकी हकीकत तो पत्थर के टुकड़े की है, तुमने एक नाम उसको दे दिया। उसी किस्म का एक दूसरा सा उसको तुमने मनाद कह दिया, वो ये बन गया। अब किसी को अगर ये नाम इसके मालूम नहीं है, वो पत्थर है उनके नजदीक। तुम्हारे यहां अगर ये भूल जाए, अगली नस्ल आने वाली को मालूम ना हो कि क्या नाम थे या क्या सूरत थी, उनके नजदीक फिर पत्थर। तो गोया इनकी जो इंट्रिंसिक जो हकीकत है इन चीजों की, वो तो वही है जो पत्थर के टुकड़े होते हैं। नाम तुमने एक इनका रख दिया तो उसकी बिना पे ये सारी इनकी अजमत जो थी वो कायम हो गई। नाम हटा दीजिए इनका, ये पत्थर के पत्थर रह जाएंगे। एक चीज है वो फिर हकीकत अपनी खासियत कुछ रखती है, वो शय होती है, उसकी हस्ती होती है, उसकी खासियतें होती हैं, उसकी सिफात होती हैं, उसके ख्वास होते हैं। पानी उसकी खासियत, वो अपना वजूद रखता है, उसके ख्वास हैं, कुछ प्यास बुझाता है, जिंदगी बख्शता है। हमारे यहां उसका नाम पानी है। जरा आगे चले जाइए तो आप कहते हैं उस फारस वाले, अरबों के यहां जाइए तो वो अमान कहते हैं, अंग्रेजों के यहां जाइए तो वाटर कहते हैं, और जमानों में भी उसके और नाम होंगे। इतने नाम तो हमें भी मालूम है। तो ये जो अलग अलग नाम है, हमने पानी कह दिया, उसने आप कह दिया, ये नाम के बदलने से उसके ख्वास नहीं बदलते, क्योंकि उसके ख्वास खुद मुतय्यन हैं। वो अपनी हस्ती रखता है पानी, वो पानी है। ईरान में पहुंच के आप पानी कहेंगे, वो नहीं समझेंगे बात, वो आप कह देंगे उसको, आप कहेंगे यही है। नाम से कोई असर नहीं पड़ रहा इस चीज पर, वो अपनी हैसियत खुद रखता है, वो अपने ख्वास रखता है। तुम्हारे पानी कहने से, उसके आप कहने से, उसके माँ कहने से, उनकी उसकी हैसियत में, उसकी हस्ती में, उसकी खासियत में फर्क नहीं आता, वो वही चीज है। लेकिन जो फिर वाकया वो चीज नहीं है, पत्थर का टुकड़ा तो खुदा नहीं है, वो तो पत्थर है। तुमने उसका नाम रखा तो खुदा बन गया, नाम हटा दीजिए पत्थर रह गया। पानी का नाम आप कह दीजिए, माँ कह दीजिए, वाटर कह दीजिए, कुछ नाम रख दीजिए उसका। इस नाम की वजह से पानी अपनी खासियत नहीं रखता,
وہ بذات اپنی حیثیت رکھتا ہے, اپنی حیثیت رکھتا ہے, اپنی شخصیت رکھتا ہے, اپنے خواص رکھتا ہے بذات. پانی پانی ہے, کسی نام سے پکارو. یہ جو الفاظ میں نے کہے یاد آ گیا قائد اعظم مسٹر گاندھی کے ساتھ, تو ان کی چپکلش رہتی تھی ہمیشہ. اور جس زمانے میں ان کا وہ تھا آپس میں مذاکرات کرنے کا دعوت, تو وہ چٹھیاں لکھتا تھا. ایک چٹھی میں اس نے لکھا تھا کہ مجھے آپ بتائیے کہ میں آپ کو کیا کہہ کے مخاطب کیا کروں, قائد اعظم کہا کروں, مسٹر جنا کہا کہوں, مائی برادر لکھا کروں, کیا کہہ کے آپ کو مخاطب کروں. تو یہ خطو قائد اعظم تھا. اور مقابل میں گاندھی جب بھی آتا تھا تو ان کی ویسے بھی حس تیز ہو جایا کرتی تھی. اس نے کہا گاندھی کیا کہتے ہو, نام نام میں کیا رکھا ہے, پھول کو کسی نام سے پکارا وہ تو پھول ہی ہوتا ہے. کیا بات تھی صاحب اس شخص کی. تمہارے ہاں نام کی وجہ سے عزت بنتی ہے. تم نے پتھر کو تراش کے کرشنا بنا لیا تو کرشن ہے تم. گاندھی کے تو وہ جو سوٹ کیس ہوتا تھا اس کے اندر ہوتا تھا بت. میری پہلی ملاقات جو ہوئی تو اس وقت ہوئی تھا, وہ بت سامنے رکھا ہوا تھا. اس زمانے میں میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تھا. لیکن اللہ کا احسان ہے کہ قرآن نے یہ حیثیت دی تھی کہ جس شخص کی یہ کیفیت ہے اپنے ہاں سے وہ نکالتا ہے وہ اتنی سی مورتی اور اس کے سامنے سجدہ کرتا ہے, اس نے انگریز کا کیا مقابلہ کرنا ہے. تو کتنی بڑی بات تھی یہ کہہ دی کہ تمہارے ہاں لفظ کو اہمیت حاصل ہے, نام کا کیونکہ اہمیت حاصل ہے. تمہارے ہاں وہ پتھر ہی ہوتا ہے اور آپس میں پھر ان کے ہاں اسی پتھر سے بنا کے انہوں نے کرشنا کہہ دیا تو وہ ایک سیکٹ یا ایک فرقہ بن گیا, اس کا وہ خدا ہوا. اسی قسم کے پتھر کے ٹکڑے کا دوسرا انہوں نے نام راما رکھ لیا تو راما بنوانے وہ دوسرا خدا بن گیا. اب وہ آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں, کس چیز پہ لڑائیاں ہوتی ہیں؟ وہ نام نہ رکھتے دونوں پتھر, اور اب بھی وہ پتھر باہر چٹانوں کی صورت میں پڑے ہوئے, وہاں تو نہیں لڑائیاں ہوتی ان کی. ان پتھروں کو جب نام دے دیا کچھ, تو اب دیکھیے اس میں وجہ تفریق تخصیص کیا چیز ہو گئی. وہ تو نام رکھ دیا. الٹ نام اگر رکھ دیتے اتفاق سے کہ اس کا نام راما ہو جاتا خدا کا اور ادھر کرشنا دوسرے کا نام ہوتا, تو وہ ادھر والا رام بن جاتا, ادھر والا کرشن بن جاتا, ادھر والا برہما بن جاتا. اسماء سمیتم آہا انتم و آباؤکم. حبیبان ایمان, ہم مطمئن ہیں, فخر سے کہتے ہیں کہ بہرحال ہم بت پرست نہیں ہیں. بہت اچھی بات ہے. جو قرآن نے کہا ہے کہ بہت سے تم میں سے مومن کہلاتے ہوئے بھی مشرک کے مشرک ہی ہوتے ہیں. کبھی سوچا بھی کہ وہ کون ہے جن کے متعلق یہ کہا گیا ہے؟ کہنے والا خدا ہے. کسی کے پیچھے نہ پڑ جائیے کہ ہمیں یہ تم نے کیا کہہ دیا, تم نے نہیں کہہ دیا, وہ خدا ہے جو کہہ رہا ہے. اور کسی کو بھی آپ نے یہ سنا کسی سے بھی جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے یا مومن کہتا ہے کہ وہ کہہ کہ میں مشرک ہوں؟ وہ کہہ رہا ہے کہ ہوتے ہو تم. میں نہیں کہنا چاہتا, میں اپنے آپ کو نام پہ رکھنا چاہتا ہوں. سن, ایک قبر پتھر کی چونے کی, اس کا نام آپ نے رکھ دیا دادا صاحب. اگر وہ اسی طرح کی قبر رہتی اور وہاں یہ نام نہ رکھا جاتا, تو جیسی وہاں ایک اور قبر ہے اسی قسم کی وہ قبر ہوتی. اتفاق سے اگر ایسا کبھی ہو جائے کہ جتنے بھی یہ داتا صاحب کا دربار کہنے والے ہیں, داتا صاحب کی قبر وہ نہ کہیں, اس کو یہ مٹ جائے, اگلی جنریشن آ جائے, اس کو یہ معلوم نہ ہو, اس کے نزدیک وہ وہی چونے اور پتھر کی قبر رہ جائے گی. اس کی حیثیت وہ ہوگی. یہ نام ہے جو ہم نے دے دیا. یہاں کئی قبریں ایسی ہم نے دیکھی ہماری زندگی میں, ایسا ہوا
वो कबर की कबर ही थी, वो किसी के जेन में कुछ आया, उसका कुछ कारोबार चलता नहीं होगा, उसने आके उस पर झंडी गाड़ी, उसके ऊपर एक चादर फेंकी, उसके ऊपर दिया जलाया जो मैं रात के दिन, किसी दिन जाके ढोल बजाया, उसके बाद ऐलान कर दिया कि ये फलां हजरत साहब किबला है, फलां जगह से तरीफ लाए थे और आज उनका उर्स होगा, और उसके बाद आप देखिए कि ममता होती चली जा रही है। नाम रख दिया उसका कुछ उसने, ना नाम रखा था, जब नाम नहीं रखा था तो वो कबरी थी, नाम रख दिया दरबार हो गया, नाम हटा दीजिए कबर रह गई। आपको शायद याद होगा मौलाना अहमद अली मरहूम, उन्होंने ये कहा था कि ये जो दादा साहब का मजार है, ये हकीकत में दादा साहब यहाँ दफन नहीं है, उनका मजार कोई किले में कोई जगह उन्होंने बताई थी कि वो वहाँ दफन हुए थे। तो उस जमाने में तो ये सारे मुतवल्ली थे ना, ये इस बड़ी रियासत जो उनके नाम के साथ मंसूब है उसके मालिक वो सारे थे, उन्होंने इसकी बड़ी मुखालफत की और ऐसी कोशिश की कि ये आवाज़ उठने ना पाए, क्योंकि अगर ये पता चल जाए कि ये नहीं है दादा साहब क्या मजार, उसके बाद ये खाली कबर की कबर रह जाएगी, दरबार रहेगा ही नहीं। वो बने या ना बने, अगर ये मशहूर हो जाए कि ये दादा साहब का मजार नहीं है तो उसकी हैसियत कबर की रह जाती है। नाम दे दीजिए, सारी अजमतें उसमें होती हैं। किस चीज में ये अजमत है? समैतुमूहा अस्माउन समैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम, अंतुम का तो हम देखते हैं हमारे सामने जो कब्रें दरबार बनती हैं, और आबाउकुम जो चले जा रही हैं। तो जो शय फिल हकीकत कुछ और हो और उसका नाम दे के उसकी अजमत को बुलंद किया जाए, नाम हटा दिया जाए तो वो बाकी वही कुछ रह जाती है, असल चीज वही है। मिसाल जो दी थी कायदे आजम ने कि वो फूल होना चाहिए, कुछ नाम उसका रख दीजिए, वो फिल हकीकत फूल है। देखने की बात ये है कि वो फिल हकीकत क्या है। कहा ये जिनको तुम खुदा बनाए बैठे हो, जब तुमने इनका नाम नहीं रखा था तो ये पत्थर थे, आज ये नाम अगर इनमें से हटा दिया जाए, किसी को मालूम ना हो तो ये पत्थर हैं, क्योंकि फिर वाकई ये फी जाते ही ये पत्थर हैं, खुदा नहीं है। और जो फिर वाकई खुदा है, क्या बात है साहब कुरान की, फिर सुन लीजिए कि फिल वाक़े इनमें कोई कुव्वत नहीं, कोई इक्तदार नहीं, कोई खसूसियत नहीं, पत्थर के टुकड़े हैं। तुमने इनका नाम रख दिया, खुदा कह दिया, तो खुदा हो गए। ये नाम ना रखो, पत्थर रह गए। इसका नाम उलट के उधर रख दीजिए तो फिर ये लात का मुनाद हो गया, मुनाद का नात हो गया। तो ये फिल वाक़िया तो इनकी ये बात कुछ है ही नहीं, ये तो नाम है। जो फिल वाक़िया कुछ है, पानी है, फिल वाक़िया पानी, आप कहिए माँ कहिए वाटर कहिए, पानी पानी रहता है, उसकी खासियत वही रहती है, उसके ख्वास वही रहते हैं, फूल फूल रहता है। किसी नाम से उसको पुकार लीजिए, कहा कि ये तो इनकी हैसियत सिर्फ नामों की है। एक ज़ात ऐसी है जिसे खुदा होना ज़ेबा देता है, वो फिल वाक़िया अपना वजूद रखता है, उसके वजूद में के अंदर खुदाई है, इक्तदार उसकी जात के अंदर है, नाम की बात नहीं है। नाम उसके भी अलग अलग कई हैं सिफात के एतबार से, ये हैं अलग अलग, लेकिन आह अविद उर रहमान 17:110 कहा नाम के ऊपर तुम जिद करते हो, बहस करते हो,
नाम की क्या बात है, अय्यम मा तदउ फलहुल अस्माउल हुस्ना, उसे किसी नाम से पुकारो खुदा खुदा ही रहता है। बड़ी अजीम चीज है साहब। वो इसलिए अलेलाह नहीं बन गया कि तुमने अलेलाह कह के उसको पुकार दिया तो वो इलाह हकीकी बन गया, सारे इख्तदारात उसके अंदर समोट के, ये बात नहीं है। तुम उसे इस नाम से ना भी पुकारते तो फिर भी वही था, वो अपनी जात के अंदर ये खसूसियात ये सिफात रखता है। तुम्हारे नामों की वजह से वो ऐसा नहीं हो गया। ये नहीं है कि तुम उसको रज़ाक कहो तो वो रज़ाक हो, तुम ये कहना छोड़ दो तो वो रज़ाक ना रहे। सारी दुनिया भी इनकार कर दे खुदा के वजूद से तो वो फिर भी अपनी जात में बरकरार रहेगा, एक मानने वाला भी ना रहे। जब कोई भी पैदा नहीं हुआ था अभी तो वो तो उस वक्त भी खुदा था, जब कोई नहीं रहेगा तो उस वक्त भी खुदा रहेगा। नाम की तब्दीली तो एक तरफ रही, कोई मानने वाला उसको खुदा कहने वाला भी नहीं रहेगा, या नहीं था तो वो उस वक्त भी था और उसके बाद भी। वो कहा कि तुम इन नामों के ऊपर झगड़ते हो, नाम की बात नहीं है, वो अपनी जात में अलेला है, अल्लाह है, उसे किसी नाम से पुकार लो वो वही। उसने कुरान करीम में ये जो मुख्तलिफ हम कहते हैं ना कि वो रहीम है रहमान है, सिफात है उसकी। ये अगर तुम ना भी कहो पानी के मुतल्लिक का प्यास बुझाता है, ना भी मानो तुम तो प्यास बुझाएगा वो। वो जब तक पानी है उसकी ये खसूसियत बाकी है। सारी दुनिया में मिलके कह दे पानी प्यास नहीं बुझाता तो फिर भी इनकार नहीं किया जा सकता। खुदा खुदा ही रहता है क्योंकि वो तुम्हारे दिए हुए नामों की वजह से ऐसा नहीं बन गया हुआ, वो बिज़ात ऐसा है। आपने गौर फरमाया कि क्या बात कह गया कुरान, इधर इनसे कहा कि ये इन हिया इल्ला, क्या बात है इस अंदाज की सा, इसके सवा कुछ और है ही नहीं कि तुमने इनका नाम ये रख दिया तो ये बन गए। तुम्हें तो तुम के सवा कोई कुछ ना कहता था, हजूर हमने बनाया जनाब हमने किया, ठीक है इनके हजूर और जनाब कहने से वो बनता है, वरना वो तो वही होता है। वो जात ऐसी नहीं है कि हमारे जनाब और हजूर कहने से वो ऐसे बन जाए, वो अपनी जात में ऐसे। दोनों में फर्क आपने देख लिया कि खुदा के भी अस्मा हैं, इनके भी अस्मा हैं, दोनों में किस तरह फर्क करके बता दिया कि फर्क कितना है इन दोनों के अंदर। यहां तो ये पत्थर के बुतों को ही कहा है, दूसरे मकाम पे सवाल पत्थर का ही नहीं, इंसानों ने इंसानों को भी तो हाकिम बनाया। यानी ये जिनको बुत बनाते हैं या जिनको ये पूजते हैं उनको ये साहिब इक्तदार मानते हैं, हमारी मुरादें पूरी करते हैं। इनकी अगर किसी तरह से तौहीन हो जाए तो गज़ब नाज़िल हो जाता है। यानी उन बुतों से तो खैर मेरी तो बारह एक आधी जिंदगी उनके साथ गुजरी हुई है, मैं जानता हूं।
किसी बड़े मजार की तरफ पुष्ट करके आ जाइए इधर, और उसके बाद देखिए अगर वो जो अकीदतमंद है उसको बीतती क्या है, रोता है, गिड़गड़ाता है कि पता नहीं अब क्या आजाब मुझ पे नाजिल हो जाएगा, मैंने तौहीन कर दी हजरत साहब की, साहब नजराने मानता है, न्याजे देता है, तौहीन मैंने कर दी इनकी। सोचिए कि कितना डर है उनका जेहन के अंदर, अपने कमरे की तन्हाइयों के अंदर अगर उन हजरत साहब के जो जिंदा भी नहीं है कब्र में है उनके मुतल्लक कोई बात शक शुबह की गुजरती है तो वो चीख उठता है कि यह शैतान ने वसवसा मेरे दिल में पैदा कर दिया, या हजरत मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं तो आपको वही कुछ मानता हूँ, अब भी वही कुछ मानता हूँ। डर रहा है, खौफ खा रहा है, ये क्या है? ये जो दुनिया के हाकम हैं उनकी हुकूमत तो सिर्फ जिस्मों के ऊपर होती है, ये कलूब व अजहान और आसाब के ऊपर इनकी हुकूमत होती है, दिल में गुजरने वाले ख्याल के ऊपर तो किसी की गिरफ्त नहीं हो सकती, लेकिन ये तो इनके खिलाफ अगर दिल में भी कोई ख्याल गुजरता है तो उसके मुतल्लक भी कांप उठता है वो शख्स जो अकीदत रखता है, इतनी बड़ी गिरफ्त है। और फिर ये जो दुनियावी हाकिम होते हैं उनका डर, उनका खौफ, उनकी गिरफ्त का तो हमें पता है ना साहब, कहाँ कहाँ कुरान ने साफ सूरह यूसुफ में वाज़ यूसुफ ही जो है अजीम हकीकत रखती है, हर नबी का वाज़ एक अजीम हकीकत रखता है, 12:4 या साहिबी असीने आर बामु मुतफर्रिकून खैरों, क्या बात है साहब, जब यहाँ पहुंच नहीं है तो आयतें गुजर चुकी हैं। खैर कहा मा ताबुदून मिन दूनही इल्ला अस्मा अन समैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान। ये जिनकी तुम महकूमियत अख्तियार किए हुए हो उनकी असीयत इससे ज्यादा कुछ नहीं कि तुमने उनका एक नाम दे लख दिया तो वो साहिब हुकूमत बन गए, साहेब इक्तदार बन गए। यहां भी कुरान ने कहा है मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, वहां भी कहा है साहेब इक्तदार वही है कि जिसकी सनद खुदा की तरफ से मिल जाए, तुम्हारे नाम रखने से कुछ नहीं होता। कहा जाएगा यहां मा ताबुदूना, आम तर्जुमे जो होते हैं वो यही है कि तुम जो परस्तिश करते हो पर वो इससे ज्यादा कुछ नहीं, और फौरन ही तवज्जो बुतों की तरफ मबजूल करा देते हैं। मैंने जैसा अर्ज किया है अब आप को तो पता है 25 साल हुए दर सुनते हुए, ये इबादत या ताबदून महकूमियत के माने में आता है। और अभी इस आयत में आप देखिए पहले जो है अरबाब मुतफर्रिकून, ये नाम है जो तुमने रख लिए हैं, अनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, बता दिया ताबदून के माने क्या है, हक हुकूमत सिर्फ खुदा को हासिल है किसी इंसान को नहीं। सवाल यहां पत्थर के टुकड़ों के सामने झुकने का नहीं है, किसी इंसान का किसी इंसान के सामने झुकना भी तजलील इंसानियत है, बहुत बड़ा शिर्क। हकूमत, हक के हकूमत सिर्फ खुदा को हासिल है जो अमलन उसकी किताब की रूह से नाफिज होता है, खुदा की हकूमत उसकी किताब की हुक्मरानी का नाम है। अजीजा ने मान आम इंसान तो एक तरफ रहे, उसने तो कात कह दिया कि मा काना ले बशरन युतियाल्लाहुल किताब वल हुक्म वन नबूवत सुम्मा यकूल लिन्नास कूनु इबादल्ली मिन दूनिल्लाह, किसी इंसान को इसका हक नहीं पहुंचता, खा उसे हुकूमत हासिल हो, कानून हासिल हो, नबी भी क्यों ना हो कि वो किसी दूसरे इंसान से कहे कि तुम अल्लाह के नहीं मेरे बंदे बन जाओ। यूं ही आपने किसी इंसान की महकूमियत अख्तियार की, शिर्क हो गया। ला युश्रिक फी हुक्म ही अहदा, उसने कहा है वो अपने हक के हुकूमत में किसी को शरीक नहीं करता।
हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक नबी कह के कहा कि उनको भी हक हासिल नहीं है। हजूर को खुद ये फरमान है फाहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह, तुम भी खुदा की किताब के मुताबिक फैसले करो। हुक्मरान है एक वो ही, बाकी बुतान आज़री, अपने हाथों से तराशा हुआ पत्थर का टुकड़ा हो या अपने तसव्वुर में काम किया हुआ वो कोई वो कब्रों वाला खुदा हो या अब तस्लीम किया हुआ जहरा आपके यहाँ का खुदा हो, जहां भी हुक्मरानी किताबुल्लाह की नहीं है वहां या आपके वहम की कोई हाकम हो जाएगा जैसे ये देवी देवता या अरबाब या मजारों के या कोई इंसान हो जाएगा कहीं भी हो। बाकी जितने भी हैं वो कुरान कहता है या कहा है ना कि ये आसमान है नाम रख लिए तुमने, हक़े हुकूमत तो इसीलिए वो अल इलाह जो अपनी जात का नाम उसने अल्लाह का कहा है तो वो यही इलाह के मानी साहब इक्तदार के हैं। आसमान समय तो मुह अंतुम व आबाकुम मान दल अल्लाह बिहा मिन सुल्तान दलाल से, वैसे तो ये बुतपरस्त भी समझिए तो कुछ दलीलें देता है वो तो हर इंसान जस्टिफिकेटरी रीजन जिसे कहते हैं ये चीजें तो हर एक पेश कर देता है अपने अपने मसलक के हक बरसर हक होने के लिए, कहता नहीं दलील और सनद वो है जो खुदा की दी हुई है, खुदा की सनद पेश करो कि उसने इसको साहिब हुकूमत बताया है, उसने ये कहा है कि इसके सामने झुको फिर तो ये बात है, तुम्हारी अपने दी हुई दलीलें नहीं। और खुदा ने कोई इस किस्म की सनद दी ही नहीं कि गैरे खुदा जो है उसका भी हक है हुकूमत का। इयत्तबिउना इल्ला ज़न्न वमा तहवुल अन्फुस, ये ज़न इंसानी जहन की तराशीदा चीजें जितनी भी हैं जो हकीकत नहीं रखती। मैंने अभी अर्ज किया था ना कि एक तो चीज है कि पानी एक हकीकत है, जब वो पानी है तो उसके वो ख्वास भी उसके अंदर मौजूद हैं जो खुदा ने अता किए हुए हैं, वो जन्नी चीज नहीं है वो हकीकी एक शय है। लेकिन ये चीज के पत्थर के टुकड़े को तुमने खुदा बना लिया या किसी इंसान को खुदा समझ लिया ये तुम्हारे अपने जहन का तराशीदा है, फिल हकीकत ऐसा नहीं है। तो जो कोई जो कुछ भी फिल हकीकत वो ना हो जो उसका नाम रखा गया है वो जन होता है, यकीनी चीज नहीं है, ये हकीकी चीज नहीं है। और ये जन क्यों पैदा करते हो, तुम्हारे जज्बात की तस्कीन हो जाती है इससे। वाह वाह वाह, बात सारी ये है साहब, ये जज्बाती चीज है। पानी प्यास बुझाता है जज्बाती चीज नहीं, उसके पीने से जज्बात की तस्कीन नहीं होती, वो हकीकत है कि प्यास बुझाता है, प्यास की तस्कीन होती है। शराब जो है वो जज्बाती चीज होती है, तुम्हारे जहन का पैदा करदा पानी का तालाब होता है, उसके पास जाके देखिए तो वो इस किस्म का रेत वो उसी किस्म का सहरा होता है। तो कहा ये जितनी चीजें तुम्हारी जहन की तराशीदा हैं जिनको तुमने खुदा बना रखा है साहिब इख्तदार समझ रखा है वो तुम उससे वो कुछ पूरा करते हो तो तुम्हारे जज्बात की तस्कीन हो जाती है। तो अज़ीज़ान ईमान खुद खुदा की भी परस्तिश जिसे कहते हैं ये की जाए तो उसका ताल्लुक जज्बात से ही रहता है, उसकी महकूमियत अख्तियार की जाए तो यह जज्बाती चीज नहीं है, फिर तो यह अमलन एक चीज आएगी, उसका हुक्म तुम्हारी अतायत की गई है वो अतायत तो उसके उसकी खुदाई को तुमने तस्लीम किया है, हितायत नहीं की है तो उसको तुमने खुदा तस्लीम नहीं किया है।
ये जज्बाती चीज नहीं है। मजहब जज्बाती चीज होती है, उसमें जो भी तुम परस्तर की चीजों को रसूम जो उसमें तुम अदा करते हो जिस कस्म, तो उससे तुम्हारे जज्बात की तस्कीन होती चली जाती है। उससे हटके पूछा जाए कि तुम्हें क्या मिला है, बता नहीं सकते। ठंड पै जाती है जी कलेजे नू एक, ठीक है जी, तेरे नू पै जाती है, मेरे नू तो नहीं पैंदी। क्यों नहीं पैंदी? मेरे, मैंने उसे खुदा नहीं तस्लीम किया हुआ। जिसे तुमने खुदा तस्लीम किया हुआ, ये जज्बाती चीज है। फिर वही हमारा पंजाबी जबान का मुहावरा, बड़ी अजीब चीज है, पीर मानदेया नू खांदा है। जेड़ा वो बंदे दे पुत्तर नू पीर मान लै बस वे ठीक है, ओनू खांदा। जेड़ा ओनू बंदा ही समझदा हैगा, ओने की खाना हैगा, वो तो टगा नहीं देंदा। चलो चल काम कार कुछ कमा के खा। लेकिन जिसने उसको पीर तस्लीम कर लिया, ये क्या है? असमान सब मैं तुम हुआ अंतम वाह, या तुम्हारे बाप दादा ने कह दिया था कि बड़े पीर जी आने पे ने, तो या तुमने तस्लीम कर लिया उनको? वो तो अजीम शान हस्ती आपके यहाँ की कहती आना बशरुम मिसलुकुम, पीर नहीं कहता मैं तुहाडे वर्गा बंदा है जनाब। वो ये कह दे तो दुकानदारी खत्म होती है। और वो जो कहता है मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं, इसलिए कि उसकी दुकानदारी नहीं है। वो कहता है मैं कोई सिला नहीं मांगता तुमसे, इसका जो मैं तुमसे कहता हूं कोई सिला नहीं मांगता। हदायत वही दे सकता है जो सिला ना मांगे, दुकानदारी नहीं होती। क्या बात, जन के साथ कहना मा तहवल अनफुस, ये सारी जज्बाती चीजें हैं जो तुम मान रहे हो। मजहब जज्बात के कायम होता है अजीजा ने मान, अद्दीन जो है वो हकायक के कायम होता है। उसमें अतायत की है आपने खुदा के हुक्म की, जो अमलन मौजूद है कि की गई है, तो वो तो फिर खुदा को खुदा मानना है। मजहब के अंदर अगर अपने तौर के ऊपर ही तुमने तस्बीह के दाने के ऊपर गिनना शुरू कर दिया, अल्लाह का नाम ले दिया, तुम्हारे जज्बात की तस्कीन हो गई, खुदा को तुमने इलाह नहीं माना। इताअत और खुदाओं की करते रहे, परस्तिश तुमने अपने जहन में एक तराशीदा खुदा की, ये जज्बात की तस्कीन हो गई, फिर हकीकत नहीं माना गया। यहां इताअत मकसूद है, हुक्मरानी मकसूद है उसकी किताब की। वमा तहवल अनफुस, और बात आगे अगली टुकड़े में साफ कर दी कि मैं लंबी चौड़ी बातों की बात ही नहीं है। बात तो इतनी है कि वला का जाहुम मिर रब्बे हुमुल हुदा, उसकी तरफ से रहनुमाई किताब आ गई, हदायत आ गई। सवाल अब यह है कि उसके मुताबिक कौन चलता है? अमलन यानी कुरान ये नजरी बात नहीं रहने देता। ये जो चीज है ना कि ये खुदा की हुकूमत, वो हमारे यहाँ भी जो आईन सबसे पहले बना था गालबन, अब भी ये टुकड़ा चला आता है कि कायनात में तमाम मकाम पर खुदा का इक्तदार है जनाब। सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह के माने कर दे, कायनात में, बाहर की दुनिया के अंदर, अपनी दुनिया में हमारा इक्तदार है। भई ये तुम कौन होते हो? हम खुदा के नाम के ऊपर ये इक्तदार तुमसे लेते हैं, उसके नाम पे इक्तदार। उसने कौन सी तुम्हें ये सनद दे दी थी कि जाओ मेरे नाम के ऊपर इक्तदार लेते रहो? कोई है सर्टिफिकेट आपके पास ऐसा? वो तो अपने रसूल से भी ये कहता है कि फाकुम बैना बेमान जल्ला, वो तो उससे भी ये हक नहीं देता कि खुद फैसले ये करो और कहो ये खुदा के हैं। वो कहता है खुदा की किताब के मुताबिक फैसले करो। वला का जाहुम मिर रब्बिहुमुल हुदा, नजरी बातें नहीं है। पत्थर के टुकड़े नाम रखने से खुदा नहीं बन सकते। खुदा को जज्बाती तौर पर खुदा मानते चले जाओ तुम, वो तो वो भी खुदा का मानना नहीं है।
उसकी तरफ से हदायत आई हुई है, उसकी तरफ से किताब मौजूद है, उसकी अतायत करोगे तो तुम उसको खुदा मानोगे। इस सूरत में तुम कह अपने आप को मुआहद कह सकते हो, खुदा को मैं हाकम मानता हूँ और किसी को नहीं मानता। बाकी रहा यह कि साहब तुम जाते हो, और अगली आयत में यह आया है कि ये पत्थर के टुकड़ों को ही खुदा नहीं मानते तुम। ये है वकम मिन मलकिन फिस समावात ला तुगनी शफातुहुम शैअ। करीब तरीन तो ये हिंदू ही थे हमारे, जिनको हमने खुद मुतालिया नहीं मुशाहदा किया जिन चीजों का। ये जितनी फितरत की कुव्वतें हैं वो उनको भी खुदा मानते, बादलों को खुदा, गरज को खुदा, चमक को खुदा, आग को खुदा, गंगा और जमुना को खुदा, गाय और बैल को खुदा। असल में ये कौम जब आई है उधर से तो ये गंगा जमुना की तराइयों में जब सेटल हुए हैं तो ज़राइत इनकी इकोनॉमी थी, एग्रीकल्चर इकोनॉमी थी इनके यहाँ की, ज़राइत पेशा पहले पैर ज़राइत। तो जितनी चीज़ें खेती बाड़ी के लिए मुमिद व मुआवन हो सकती थी वो खुदा, गाय और बैल खुदा हल चलाते थे, गंगा और जमुना खुदा पानी था, यहाँ ये दरिया नहीं थे इसलिए इंद्र देवता बारिश खुदा, बादल खुदा, हरारत खुदा, सूरज खुदा, ये फायदा देती थी। जिनसे डरते थे, शेर से डरते थे, सांप से डरते थे, उसके सामने भी हाथ जोड़ के खड़े हो। ये बादल को तुमने देवता बना दिया तो बादल देवता बन गया, बादल तो बादल ही था, जब तुम उसको देवता नहीं कहते थे तो वो बादल था, जो उसको देवता नहीं कहते उनके यहां भी वो बादल ही होता है, सब मैं तो हुआ। तो तुमने उसका नाम देवता रख दिया तो वो देवता, तो वो देवता नहीं हो गया। जिन कौमों ने उसको देखा कि ये फितरत की कुव्वतें हैं, और फिर मैं कहूंगा कि जिन कौमों ने कुरान की ये चीज कही कि सखर अलकुम मा फिस्समावात वल अर्द जमीअन मिन्हु, कायनात की पस्तियों और बुलंदियों में जितनी फितरत की कुव्वतें हैं तुम्हारे लिए ताबिया तस्खीर है, उठो ये कवानीन खुदाबंदी, कवानीन फितरत, इनका मुतालिया करो, ये कुव्वतें तुम्हारे इक्तदार में आ जाएंगी। ये तुम्हारे खुदा नहीं है, ये तो मुसखर हो जाएंगे तुम्हारे। मकामे आदम बहुत बुलंद है इन चीजों से, ये तो शायद कुछ नहीं है। तो कहा तुमने इनका नाम रख लिया तो तुम्हारे तो खुदा बन गए। और उसके बाद देखिए, जब भी जब तक ये कौमें इन चीजों को खुदा मानती रही, पस्त रही, जलील रही, मोहताज रही, मकहूर रही, जहां जहां भी मजहब रहा है वो कौमें हमेशा माकूम रही हैं, हमेशा कमजोर रही है। वो इन कुव्वतों को अपना खुदा मान ले, जो इसके माकूम है उनको हाकिम तस्लीम कर ले, तो जलील तो होना हुआ। जब भी उभरने का ख्याल आया तो उन्होंने इस मजहब को छोड़ा। सेकुलरिज्म पे ही आ गए, सही मुकाम आदम पे तो आ गए, कम अज कम मुकाम मोमिन तो बहुत बुलंद है, आगे जाकर आता है, इस मुकाम पे तो आ गए, बाकी कौमों के जुमरे में तो शुमार होने लग गए। लेकिन पत्थरों को खुदा बनाने वाला, कब्रों को खुदा बनाने वाला, जेनों के अंदर इनका खौफ जो है उसको सुमाने वाला, ये कौम जो वो सेकुलरिज्म की कौमों के मुकाबले में भी नहीं आ सकती, रीजमान उनकी भी मोहताज रहती है के जाए कि सारी दुनिया से मुंह मोड़कर हनीफम वमा नाउ मिनल मुशरिकीन, एलान इब्राहिमी हनीफ, हर तरफ से कट के मुंह मोड़ के मैं सिर्फ एक जात की तरफ जाता हूं, ये है मकाम मोमिन साहिब। कहा तुम जाते हो इनकी तरफ अपनी मुरादें मांगने के लिए,
इनके हाँ हर एक मुराद के लिए अलग अलग देवते होते थे, करोड़ों की तादाद में हैं ये देवते जितने भी होते हैं। अरबों के यहाँ भी बहुत से देवी देवता होते थे, ये तो बड़े बड़े थे। कहते हैं कि वो काबे में 365 के करीब बुत थे। खैर वो ये तो हो नहीं सकता, 365 इस किस्म के पत्थर के टुकड़े वहाँ तो इतनी गुंजाइश ही नहीं है कि रख सकें। मुमकिन है उनकी वो तस्वीरें भी बनाते हैं ना, ये उनकी भी प्रस्तुति करते हैं, तो बड़ी तादाद में होते। हर मुराद के लिए, हर तकाजे और हर एक मतलब के लिए अलग देवता बनाया हुआ। कहा अलग मुराद के लिए अलग देवता बना रहे थे हो, तो फिर तुम ये समझते हो कि जो दिल में तुम्हारे तलब पैदा हुई उस तलब के लिए उस देवता के पास चले गए तो वहां से ये हो गया। कहा ये मुमकिन भी है, अमलिन इंसान मा तमन्ना, क्या ये मुमकिन भी है हर फर्द के लिए कि जिस चीज की भी वो तमन्ना करे वो पूरी हो जाए? क्या तुम्हारे यहां ये होता है? अजीजाने मन, फिर वही बात आ गई। मैंने अर्ज किया कि मुझे तो किसी फिरके से ताल्लुक नहीं है। हम अपनी तमन्नाएं, अपनी मुरादें लेकर पत्थर के टुकड़ों के सामने जो यूं खड़े होते हैं नहीं जाते, हम उन टुकड़ों के सामने जाते हैं जो खड़े भी नहीं होते, लेटे हुए होते हैं। वो तो इस कौम को कहते हैं कि ये नादा झुक गए सिजदे में जब वक्त क्याम आया, और हम तो परस्तों ही उनकी करते हैं। अपनी मुरादें लेके जाते हैं उनके पास कि जब वो फौत हुए थे मुर्दा बदस्ते जिंदा, वो हमारे हाथ में थे, जो जी में आए हम उनके साथ करते। किसी ने आज तक सुना है कि वो मरने के बाद उनकी जो लाश मुबारक थी उसके मुतालिक उन्होंने कहा कि वो ना आए ठंडा पानी ना पाना, गर्म पानी से ना लाना, या मुझे यहां दफन ना करना, मुझे ये कुछ ना करना? सवाल ही नहीं, मुर्दा बदस्ते जिंदा। उनके साथ तो जो कुछ जी में आप आए अपनी मर्जी के मुताबिक करें। यूं ही आपने उनको 1000 मन मिट्टी के नीचे दबा दिया, अब वो तुम्हारी तमाम तकदीरों के ऊपर हाकिम हो गए। अब आप अपनी मुरादें लेके उनके पास जा रहे हैं, मेरे अल्लाह खुदा को मानने वाले। कहा कि ये कुछ होता भी है, जो तुम लेके जाते हो तो हर मुराद पूरी हो जाती है वहां से। चलिए हर पूरी हो जाए फिर भी फरेब में आ जाए, नहीं पूरी नहीं होती तो उसके बाद वो क्या कर रहे हैं कि जी वो इसमें भी तुम्हारा भला ही है जो नहीं पूरी हो रही। चलिए सर, पूरी हो जाती जब भी तुम्हारा भला था, नहीं पूरी होती तो जब भी तुम्हारा भला है। उन्होंने तो दामन छोड़ने ही नहीं देना ना, जो वहां जो एक फौज बैठी हुई होती है इन्हीं कब्रों के ऊपर जिनका रोजगार चलता है, रोटियां चलती। कहा ये होता है कहीं? ये नहीं है। आओ खुदा के निजाम के ताबे जिंदगी बसर करो। तुम्हारी मौजूदा मुरादें तो एक तरफ रही, आने वाली नस्लों की मुरादें भी पूरी हो जाएगी। फलिल्लाहि आखिरत वल उला। आओ कभी खुदा के इक्तदार के नीचे भी आके देखो, परस्तिश नहीं खुदा की, इताअत जो एक निजाम के ताबिया होती है, उसकी किताब की हुक्मरानी, उसके मुताबिक निजाम कायम करके देखो, जिसकी पहली शर्त यह है कि हर फर्द माशरा की और उसकी औलाद की रिज़्क की जिम्मेदारी उस निजाम पे होती है। इससे बड़ी मुराद और क्या हो सकती है? कहां आओ, इनकी परस्तिशें करते हो तुम, खुदा की भी परस्तिश करते रहते हो, खुदा के निजाम के ताबे आके देखो, फिर देखो कि किस तरह से हाल भी तुम्हारा संवरता है और मुस्तकबिल भी किस तरह से तुम्हारा खुशनूद हो जाता है। हाँ वक्त हो ही गया है, 1-2 मिनट बाकी हैं। अगली आयत मैंने ली तो फिर और बात चलेगी आगे। ये है कि ये वहां वो आया, वह कम मिन मलक इन फिस समावात ला तुगनी शफाअत हम शया। मलक का लफ्ज तशरी तलब आ जाएगा, इसमें वक्त लेगा। शफात का लफ्ज आ जाएगा, तशरी तलब है।
और वो तशना है तशरी अगर छोड़ दिया जाए दर्श में किसी चीज को, तो अगला हफ्ता आपका जो है वो शुकूक शुबहात में गुजरता है। तो मैं इसलिए वहां नहीं आपको लटकता छोड़ना चाहता, इसको ले गए ही लेंगे ही हम अगले दर्श में खुदा चाहे। तो आज वक्त हो गया सूरह अन-नजम की आयतें तो आज दोए की हुई, लेकिन काम की बात हो गई, 25वीं तक हो गई, 26वीं हम आइंदा लेंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। शुक्रिया।